अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आमिर सुहेल और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल बर्ड्स हाउस। आइए मैं शाहजेब भाई के सेटअप पे आया हूं। उनके पास मुख्तलिफ किस्म के कबूतर रखे हुए हैं इन्होंने, ये आप देख सकते हैं। कुछ बच्चे फिर रहे हैं जी अभी। बेबी है इसके। तेरा साथ नहीं था जी। नहीं चल ना बहुत चल चल खुश शाबाश। तू ना बोले ना होता है हम तक चढ़ गए।